नमस्कार मित्रों। अभी ठंड का मौसम चल रहा है और इस सीजन में कोल्ड या सर्दी का होना आम बात है। आज की वीडियो में आयुर्वेद में वर्णित उन औषधि योगों के बारे में बात करेंगे जो हमारे बड़े बुजुर्ग घरेलू नुस्खों की तरह इस्तेमाल करते थे। मिश्री, हल्दी और एलोवेरा जूस को मधु के साथ मिलाकर चाटने से सर्दी कम होती है। मुलेठी को चबाने से भी सर्दी कम होती है। काली मिर्च पाउडर को मधु के साथ मिलाकर चाटें। पिपली चूर्ण को मधु के साथ मिलाकर चाट सकते हैं। अदरक का जूस निकालकर उसमें मधु मिलाकर आप यूज करिए, इससे भी सर्दी कम होती है। वासा, जिसे अड़ुसा भी कहते हैं, उसे मधु के साथ मिलाकर चाटने से भी सर्दी ठीक होती है। थैंक यू।